जब रोलर का जॉइंट टूट जाता है तो उसको आसानी से निकाल के और नया जॉइंट उसमें डाल के और रोलर को लगा सकते हैं। इसके लिए उसको कटिंग करके हटा के साइड से और न्यू अटैचमेंट करके उसमें जोड़ सकते हैं और फिर से नया रोलर लगा के एक्सकवेटर को चला सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो टूटने के बाद नहीं बन सकता है, बन सकता है, जो कि इजी स्टेप में ऐसे दिमाग लगाने से बन जाता है, जो कि वेल्डिंग करने के बाद उसमें रोलर और एटलर लगा के उसको बाद